संभल में यातायात व्यवस्थाओं को बेहतर करने और सौंदर्यीकरण के लिए प्रशासन ने बड़ा बुलडोजर एक्शन शुरू कर दिया है। नगर पालिका और प्रशासन की टीम कई मुख्य चौराहों से अतिक्रमण को ध्वस्त कर रही है। 2 दिन पहले ही डीएम राजेंद्र पेंसिया ने शहर का निरीक्षण कर सार्वजनिक चौराहों और प्राचीन कूपों साथ ही साथ धार्मिक स्थलों के आसपास अतिक्रमण को हटाए जाने के निर्देश दिए थे। जिला प्रशासन संभल को पौराणिक और ऐतिहासिक स्वरूप में वापस लाए जाने के लिए भी संभल क्षेत्र के सौंदर्यीकरण का कार्य कर रहा है। जो भी अतिक्रमण आ रहा है, जो पीडब्ल्यूडी की सड़क पे हो या एक्सीएन हाईवे साहब का पोल और बिजली के खंभे हो, नगर पालिका परिषद संभल की तरफ से अगर नाले नालियों के ऊपर कोई अतिक्रमण हो या कोई ऐसी चीज बना हो जो कहीं ना कहीं उस चौड़ीकरण के जद में आ रहा है, उन सभी का एक आपसी समन्वय टीम बना के कार्य चल रहा है। और सड़क को चौड़ा करना, वहाँ पे सड़क का चौड़ीकरण और सौंदर्यीकरण करना, साथ ही साथ शहर को जाम से और यातायात के दृष्टिगत सुलभ बनाना इसका मुख्य उद्देश्य है। अभी हम चतुर्मुख कूप पर खड़े हैं। वो लगभग 90% पूर्ण हो गया है और इसी की अभी फिनिशिंग इत्यादि कार्य चल रहा है। इसके साथ साथ यमगंड तीर्थ 40% पूर्ण हुआ है और जो चौराहे हैं उनका भी सौंदर्यीकरण किया जा रहा है। जो पुराने चौराहे हैं वो भी और जो नए चौराहे बन रहे हैं उनका भी सौंदर्यीकरण किया जा रहा है।